Good evening friends, myself Aman Joshi. I welcome you to your own YouTube channel ABC Education. So friends, this is our sixth video of Information Technology Act 2000. So till now we have discussed important definitions and other important sections. So let us discuss today section 65, 66 and section 66A. So friends, these are very important sections, and Information Technology Act is important for all students. For example, if you are a law student or CA or CS, Information Technology Act is very important. Otherwise, many questions are asked in the previous exams from this section. So please watch the lecture completely, okay, till end. So friends, you have subscribed my channel. It is my duty to teach you in the best possible way. So I always try my best to deliver you best content. So please, you can also make some effort on your part. Jo bhi main aapko padhaun, please revise it carefully. Okay friends, so let's start with the lecture. Friends, section 65. We start with section 65. Section 65 says tampering with computer source documents. Okay, means computer ke documents ke saath agar koi tampering karta hai, shedchhad karta hai, to usse kya saza ho sakti hai? Whoever knowingly or intentionally, jaane ki wo janta bhi hoga aur uski intention bhi hogi us kaam ko karne ke liye, okay? Conceals means to hide, destroys or alters or intentionally or knowingly causes another to conceal, destroy or alter any computer source code used for a computer, computer program, computer system, computer network, when the computer source code is required to be kept or maintained by law for the time being in force, shall be punishable with imprisonment up to 3 years or with fine, which may extend up to 2 lakh rupees or with both. So friend, this section says that agar koi vyakti janne ke bavajood ja इंटेंशनली, उसकी इंटेंशन है, कोई हमारे कंप्यूटर प्रोग्राम में अल्टरेशन करता है, टेम्परिंग करता है, ओके, कंप्यूटर सोर्स कोड होता है कि मतलब इट इज अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस दैट आर ड्रॉन बाय ए प्रोग्रामर, कंप्यूटर प्रोग्रामर, अगर उसने अपना कोई प्रोग्राम बनाया हुआ है और हमारे उस प्रोग्राम के साथ कोई छेड़छाड़ करता है, ओके, एंड या किसी की हेल्प करता है, देयर इज वन टर्म यूज्ड फॉर अ कंप्यूटर source program, computer system or computer network when the computer source code is required to be kept or maintained by law, okay, knowingly causes another, jab kisi ki help karta hai ye sab karne mein, okay, and that action is meant and his action is a offense under law, okay, to for the time being in force shall be punishable with imprisonment, usse kya hoga, उसे इम्प्रिजोनमेंट होगी 3 साल की, ओके, या 2 लाख रुपए तक की पनिशमेंट हो सकती है, कंपनसेशन हो सकती है, वो 2 लाख रुपए तक पे करेगा एग्रीड पार्टी को, आप दोनों इकट्ठी भी हो सकती है, ओके फ्रेंड्स, सो प्लीज अंडरस्टैंड द सेक्शन क्या कह रही है, कि कोई भी व्यक्ति जो कि इंटेंशनली ये काम करता है या किसी की हेल्प करता है, ओके, कॉजेज अनदर टू कंसीव, ओके, किसी दूसरे की हेल्प करता है तो वो भी उसका हकदार होगा सजा का, ओके, सो आई थिंक इट्स क्लियर टू यू फ्रेंड्स. नेक्स्ट सेक्शन इज 66. फ्रेंड्स, आई ऑलवेज ट्राई माय बेस्ट टू डिलीवर यू, अगर आपको जो मैं आपको पढ़ाऊं वो आपको पूरा समझ आ जाए, वो पूरा क्लियर हो आपके माइंड में, बट स्टिल इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस सो प्लीज लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन, आई विल क्लियर यूर ऑल डाउट्स, ओके फ्रेंड्स. सो नेक्स्ट इज सेक्शन 66. Section 66 is computer related offenses. If any person dishonestly, fraudulently does any act referred to in section 43. Friends, section 43 I have explained in the previous lecture, that is 5th lecture of IT Act Part 5. So you can, I have explained in detail, section 43 I have explained in detail. So please refer to that lecture. You can watch that lecture and then try to understand section 43.
So if any person dishonestly or fraudulently does any act referred to in section 43, he shall be punishable with imprisonment for a term which may extend to 3 years, or with fine which may extend to 5 lakh. Okay, मतलब अगर कोई person dishonestly और fraud करता है, okay, ठीक है, section 43 में अगर कोई crime है, okay, तो उससे related कोई offence करता है, तो उसे कितनी सजा हो जाएगी? उसे 3 साल तक की सजा हो सकती है और 5 लाख तक का फाइन हो सकता है, ओके, जब दोनों चीजें इकट्ठी हो सकती हैं, सो सिंपल है। नेक्स्ट इज सेक्शन 66A, फ्रेंड्स दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन, दिस सेक्शन इज स्ट्रक डाउन बाय द सुप्रीम कोर्ट, इसे सुप्रीम कोर्ट ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दिया गया है, ठीक है, एंड देयर इज अ फेमस केस इन 2015, श्रेया सिंगल वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया, ओके, श्रेया सिंगल वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया 2015 में ये केस हुआ था, एंड सुप्रीम कोर्ट सेड दैट इट इज वायलेटिव ऑफ आर्टिकल 19(1)A, ओके, 19 क्लास 1 सब क्लास ए, कि ये फ्रीडम टू स्पीच, राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन का ये वायलेशन है, एंड सुप्रीम कोर्ट सेड दैट इफ समवन इफ समथिंग इज ऑफेंसिव इन ऑफेंसिव फॉर ए पर्सन, इट डजंट मीन दैट इट इज एन ऑफेंस फॉर अदर पर्सन, जो मेरे लिए ऑफेंसिव है, जो मैं सोचता हूँ कि ये गलत है, वो दूसरे के लिए गलत नहीं हो सकता, ओके, सो इसको जो है सुप्रीम कोर्ट ने इस सेक्शन को स्टक डाउन कर दिया था, सो केस का आप नाम याद रख लीजिए, श्रेया सिंगल वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया 2015 में केस आया था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने 66A को मतलब अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार कर दिया था। सो फ्रेंड्स क्या कहती है सेक्शन, ए कंप्यूटर रिसोर्स और एनी पर्सन हु सेंड्स बाय मींस ऑफ ए कंप्यूटर रिसोर्स, ओके, कंप्यूटर रिसोर्स यूजिंग कंप्यूटर और ए कम्युनिकेशन डिवाइस, ओके, आप कम्युनिकेशन डिवाइस में आपका मोबाइल आ सकता है, ओके, मोबाइल है कम्युनिकेशन डिवाइस, एनी इंफॉर्मेशन दैट इज ग्रॉसली ऑफेंसिव और हैज करेक्टर और एनी इंफॉर्मेशन विच ही नोज टू बी फॉल्स, कोई ऑफेंसिव मैसेज पास करता है जब वो जानता है कि दैट इज फॉल्स इंफॉर्मेशन है बट उसे वो फैला रहा है, बट फॉर द पर्पस ऑफ कॉजिंग अनॉयंस, ओके, मतलब सोसाइटी में अनॉयंस फैलाना, एनिमिटी हैटर्ड और इलविल, ओके, हैटर्ड एनिमिटी हैटर्ड और इलविल परसिस्टेंटली बाय मेकिंग यूज ऑफ सच कंप्यूटर सोर्स और कम्युनिकेशन डिवाइस, मतलब उसे फैला रहा है सोसाइटी में, अनॉयंस फैला रहा है जिससे सोसाइटी में एंगर फैल रहा है, ठीक है, इलविल परसिस्टेंटली बाय यूज ऑफ कंप्यूटर कम्युनिकेशन डिवाइस, एनी इलेक्ट्रॉनिक मेल और मैसेज फॉर द पर्पस ऑफ कॉजिंग अनॉयंस, ठीक है, कोई मैसेज कर रहा है, ईमेल भेज रहा है, ठीक है, बाय यूजिंग व्हाट्सएप और एनी अदर मींस, ओके, इंटरनेट बाय यूजिंग इंटरनेट इनकन्वीनियंस और टू डिसीव और टू मिसलीड द एड्रेसी और रिसिपिएंट अबाउट द ओरिजिन ऑफ सच मैसेज, ओके, तो इस तरह के कोई अगर मैसेज सोसाइटी में फैला रहा है तो उसके लिए सेक्शन 68 क्या सजा रखती है, इम्प्रिजनमेंट फॉर टर्म विच मे एक्सटेंड टू 3 years एंड फाइन, which may extend to 3 years and fine, 3 साल की सजा जब फाइन हो सकता है, so friends this section is struck down by the Supreme Court, okay, in Shriya Single versus Union of India, so friends this is for today, section 65, 66 and 66A, tomorrow we will deal with some more important sections of IT lecture also, so thank you very much for watching, friends if you have liked the lecture, so if you have liked lecture, so please like, share and subscribe, okay, thank you very much for watching.